हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? इंशाल्लाह ठीक ही होंगे। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ 5 मिनट में बनने वाला ये नाश्ता इतना टेस्टी होता है, इतना क्रिस्पी होता है और इतनी जल्दी बनता है ना कि आप सुबह की भाग दौड़ में आराम से 5 मिनट में ये नाश्ता तैयार करके बच्चों के लंच बॉक्स में आराम से रख सकते हो और गर्मा गर्म चाय के साथ में सर्व कर सकते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं अपने स्टाइल में। तो यहाँ देखें, यहाँ हमने ले लिए 2 उबले हुए आलू जिनको अच्छे से मैश कर लिया है। तो ये बड़े आलू थे, तो यहाँ मैंने बिल्कुल डो की तरह से बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बना लिया। मतलब हाथ से ही फोड़े, कद्दूकस नहीं किए, लेकिन इतना अच्छे से होना चाहिए कि मैश हो जाए आलू। तो 2 आलू ले लिए हमने। इससे बहुत ही टेस्टी हम सैंडविच बनाएंगे जो सिर्फ ब्रेड क्रम से बनेंगे, बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो यहाँ हमने ले लिए 2 से 3 हरी मिर्च। तो यहाँ हम हरी मिर्च डाल देंगे और थोड़ा सा ले लिया हमने हरा धनिया बारीक कटा हुआ, तो हरा धनिया डाल देंगे। और यहाँ हम डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, जितना भी टेस्ट रखता हो उसी के अकॉर्डिंग आप नमक का यूज़ करें। ये सैंडविच बहुत ही टेस्टी लगते हैं, बच्चों के टिफ़िन में रखेंगे ना, बच्चे तो दौड़ दौड़ के खाने वाले हैं। यहाँ हम डाल देंगे चाट का मसाला। इसकी जगह आप आधे नींबू का रस भी ले सकते हो या आमचूर पाउडर भी ले सकते हो। और यहाँ हम डाल देंगे थोड़ी सी लाल मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच। थोड़ी सी हम डाल देंगे धनिया पाउडर। ये मेरा धनिया कुटा हुआ है थोड़ा दरदरा सा, तो मैंने आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर ले लिया है। तो बस ये हमारे बेसिक से मसाले इसमें पड़ चुके हैं। बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है और बहुत जल्दी बन जाती है। यहाँ हमने ले लिया कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर हम डाल देंगे 2 से 3 बड़े चम्मच। तो यहाँ हमने ये डाल दिया और इसको और भी क्रंची और टेस्टी और सुपर क्रंची बनाने के लिए हमने ले लिया ब्रेड क्रम। तो ये अक्सर मेरी रेसिपी के किनारे बच जाते हैं, जिससे मैं ब्रेड क्रम तवे पर डाल देती हूँ रोटी बनाने के बाद, और ब्रेड क्रम बहुत ही यमी से बन जाते हैं जो मेरी रेसिपी में अक्सर काम आते हैं। तो आप भी ऐसे किया करिए। तो यहाँ हमने ब्रेड क्रम डाल दिए और इसको एक डो की तरह से अच्छे से बाइंड कर लेंगे। मतलब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। तो बस सारी चीज़ों को मिला देंगे, अच्छे से मिक्स कर दें। आलू में जैसे आटा को गूंथते हैं, बस इसी तरह से, जैसे अभी मैंने आपको दिखाया, बस इसी तरह से हमने इसको मिक्स करना है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दें। नमक मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हो। आप इसमें प्याज भी काट के डाल सकते हो, लेकिन ये रेसिपी मैं बहुत ही सिंपल सी बना रही हूँ क्योंकि कॉलेज का मेरे टाइमिंग हो गया है चेंज। हमारा स्कूल हो गया है 9 से 3 का, तो उसके बाद आने के बाद 4 बजे के आसपास मैं घर में आती हूँ, तो थोड़ा सा थकान हो जाती है। तो इसलिए बहुत ही सिंपल सी रेसिपी शेयर कर रही हूँ। मूड नहीं हो रहा था, लेकिन रेसिपी शेयर करना तो बहुत ज़रूरी है क्योंकि आप लोग के प्यारे प्यारे कमेंट पढ़े बगैर मुझे नींद नहीं आती है। तो बस सारी चीज़ों को अच्छे से डो की तरह मिक्स कर लें। आप चाहें तो 1 चम्मच इसमें ऑयल डाल सकते हैं, लेकिन ये बाइंड हो जाएगा सारी। तो यहाँ देखें, ये बिल्कुल डो की तरह से हो गया है। बस इसी तरह से हमें आटे की तरह से इसे गूंद लेना है और सारी चीज़ों को मिक्स कर देना है। तो चलें अब इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। इसको कौन सा लुक देंगे मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा। मैं इसे सैंडविच की तरह बना रही हूँ ताकि बच्चे जो हैं लंच बॉक्स में आप जब बच्चों के रखें तो बच्चे सैंडविच समझ कर इसे खा लें। तो चलें इसे स्टार्ट करते हैं। देखिए, मैंने चॉपर ले लिया है, चकला बेलन वगैरह कुछ भी ले सकते हो आप, या किसी भी प्लेटफॉर्म पर अपने किचन काउंटर पे बना सकते हो। तो यहाँ हमने ये पेड़े की तरह से लिया है। बस इसको हाथ को ट्रायंगल शेप दे देंगे हम। इसे हाथ से प्रेस कर दें या पॉलीथीन लगा के आप बेलन से भी कर सकते हो। तो मैं इसे हाथ से ही शेप दे रही हूँ। थोड़ा पतला कर लेंगे जैसे सैंडविच होता है ब्रेड का, बस इसको फैला लें। यहाँ देखिए, इसके कॉर्नर को हमने छुरी से जो है बिल्कुल इस तरह से शेप दे दें आप। तो शेप आप कोई भी दे सकते हैं या हाथ से भी कोई भी टिक्की वगैरह का शेप दे के बना सकते हैं, लेकिन मैं इसको छोटे छोटे पीसेस में इस तरह से काट कर लूँगी। तो पूरी तरह से चॉइस है आपको किस तरह से बनाना है, ये आप पर डिपेंड करता है। तो मैं इसे सैंडविच का जो है ब्रेड का लुक दे रही हूँ बिल्कुल, जिससे कि बच्चों की सबसे ज़्यादा टेंशन होती है बच्चों के लंच बॉक्स की, कि बच्चों को हम लंच बॉक्स में क्या रख कर दें। तो बस इसी तरह से हमने इसको काट लेना है। आप किसी भी तरह से पीसेस कर सकते हैं, आप पर डिपेंड करता है। तो यहाँ देखें, ये इस तरह से ब्रेड की तरह से ये बन जाएगा। ये देखें आप, बिल्कुल जैसे ब्रेड होती है हमने इसी तरह से इसको कट करना है और ये बिल्कुल तैयार हो गया सैंडविच। तो सारे सैंडविच को हमने इसी तरह से बना लेना है। तो इसे गर्मा गर्म क्रिस्पी होने तक हमारा गर्म हो चुका है। बस गर्मा गर्म ऑयल में हमने ये अपने सैंडविच डाल देने। तो बहुत ज़्यादा हमने इनको हाई फ्लेम पर नहीं सेकना है, तो बस डाल देंगे इनमें। तो यहाँ हम 2 से 3 डाल रहे हैं जिससे कि आराम से सिक जाएं। इनको गोल्डन क्रिस्पी होने तक, जब तक ये क्रंची क्रिस्पी करारे सुनहरी कलर नहीं आ जाता, जब तक हमने इनको नहीं पलटना है। क्योंकि बार बार पलटेंगे हम तो ये टूटने का डर रहेगा, क्योंकि आलू हैं तो एकदम सॉफ्ट हो जाते हैं, ये अंदर से सॉफ्ट ऊपर से क्रिस्पी बनेंगे एकदम। तो इसको क्रिस्पी होने देते हैं, तभी हमने इनको
तो इनको पलट पलट कर हमने पलट दिया और इनको गोल्डन क्रिस्पी होने तक सेक लिया है। और आप देख सकते हैं कि इनका कलर कितना प्यारा सा आया है और कोई नहीं कह सकता कि ये सैंडविच नहीं है। तो ये सैंडविच की तरह से आप बच्चों की लंच बॉक्स में रखेंगे और बिल्कुल भी ऑयली नहीं है। मैं आपको पास से दिखाऊं, एकदम ड्राई है, क्योंकि हमने जो ब्रेड क्रम्ब डाला है और अरारोट पाउडर डाला है। अरारोट पाउडर की जगह सिर्फ ब्रेड क्रम्ब का भी यूज़ कर सकते हैं, ये ब्रेड क्रम्ब नहीं तो सिर्फ अरारोट का भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन दोनों चीज़ों को आप डालोगे ना तो ये बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं, एकदम एक्स्ट्रा क्रिस्पी। तो बस सारे नाश्ते को हमने इसी तरह से गोल्डन क्रिस्पी होने तक सेक लेना है। देखें बहुत ही क्रिस्पी बने हैं और बिल्कुल भी ऑयली नहीं है। इसी तरह से हम दूसरे बैच को भी डाल देंगे। तो ये देखें आराम से सिक जाती हैं, बहुत जल्दी ये नाश्ता बन जाता है। तो ये मैंने थोड़े बड़े हैं, ये बीच के पीसेस हैं, तो मैंने इसमें 2 ही डाले। तो बस इनको क्रिस्पी करारा होने तक इनको यहाँ देखें ये सारे सैंडविच हमारे तैयार हो गए हैं और इतने क्रिस्पी इतने क्रंची बने हैं कि बस जब आप खाएंगे तभी आपको पता लगेगा कि ये स्नैक्स कितने क्रिस्पी बनते हैं। तो खाएं, इंजॉय करें। मैंने इसे सर्व करा है चटनी के साथ, आप किसी भी टमाटर केचप या चटनी के साथ में सर्व कर सकते हैं। एक्स्ट्रा क्रिस्पी, एक्स्ट्रा क्रंची, जल्दी बनने वाला झटपट नाश्ता है। आप खाएं, इंजॉय करें, खुश रहें, आबाद रहें। 5 मिनट में ये मुश्किल से ये नाश्ता बन जाता है, बहुत जल्दी। तो सुबह सुबह की भाग दौड़ की ज़िंदगी में अगर ये नाश्ता मिल जाए फटाफट बनाने वाला, आलू बॉईल करके रख दीजिए, फटाफट से बनाकर सैंडविच बच्चों के टिफ़िन में रखिए, बच्चे लंच फिनिश कर कर आएंगे। आप अपने लंच बॉक्स में ले जा सकते हैं, अपने हस्बैंड के लंच बॉक्स में रख सकते हैं और किसी मेहमान के आने पर ये पहले से स्टोर करके रख सकते हैं। किसी भी एयरटाइट डिब्बे में ये टाइट पेपर, बटर पेपर वगैरह लगा के रख दें, जब आए तो गर्मा गर्म सर्व करें। आप सेक लें दोबारा से और फिर दोबारा से आप गर्मा गर्म ऑयल में डाल के इन्हें क्रिस्पी होने तक, क्रंची होने तक सर्व करें, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। मैं तो इन्हें ट्राई करने जा रही हूँ, आप कब बना रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो खाएं, एंजॉय करें, दुआ में मुझे याद रखें। और इतने क्रिस्पी करारे हैं कि बस इनको खाने का मन कर रहा है बहुत ज़्यादा, तो मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा है। तो आप खाएं, एंजॉय करें, मुझे दुआ में याद रखें। मिलती रहूँगी इसी तरह से चटाखेदार रेसिपी के साथ। सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना मत भूलिएगा। दुआ में मुझे याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।